अरे वाह, इतनी बड़ी चॉकलेट, इसे खा लेता हूँ। अरे चंपा तो आगे, चलो इसे दुबका लेता हूँ जल्दी जल्दी। देखो भैया मैं आगे, चलो हम एक गेम खेलते हैं। अरे मेरी चॉकलेट कौन ले गया? लगता है मेरे भैया ले गए। भैया को अभी मजा सिखाती हूँ, इस केक में लाल वाली चटनी डाल देती हूँ, तब भैया को मिर्ची लगेगी। ये क्या, चंपा तो दोबारा चले गई। चलो इस केक की आँख खा लेता हूँ जल्दी जल्दी, वरना चंपा आ जाएगी। अरे इसमें तो मिर्ची है। अरे इसे तो बाद में मजा सिखाऊंगा, तब तक चंपा आ रही, इसकी नकली आँख लगा देता हूँ। ये मैं आ गई, देखो मैं एक नया केक लेके आई हूँ, मेरे लिए ये वाला केक बना दो तुम। कि चंपा लाओ तुम, अभी इसे मजा चखाता हूँ। इस केक में मिर्ची तो डली है, अब इसे खिलाऊंगा तब इसे मिर्ची लगेगी। देखो चंपा केक बनने वाला है, अब तुम इस केक को खाकर देखो। ये लो केक। नहीं भैया पहले आप खाओ। ठीक है। अरे भैया को तो मिर्ची लगी ही नहीं, पहले मैं खाती हूँ। अरे मेरे को तो मिर्ची लग गई।